كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم انسان دل میں وطن سے باہر کسی جگہ جاتا ہے تو پہلے سے اس کے ذہن میں طے ہوتا ہے کہ میں اتنے دن کے لیے جا رہا ہوں, اتنے دن میں مجھے واپس آنا ہے. جانے سے پہلے جانے کی تیاریاں ہوتی ہیں, جانے کے بعد فوراً الٹی گنتی شروع ہو جاتی ہے. میں 15 دن کے لیے آیا تھا, ایک دن تو گزر گیا, اب 14 دن باقی ہیں, اب 2 دن گزر گئے, اب 13 دن باقی ہیں. وہ زبان سے گنے یا نہ گنے, اس کے ذہن میں جو الٹی گنتی شروع ہو جاتی ہے. اور کام مکمل کر کے واپس جانے کا وقت جیسے جیسے قریب آتا جاتا ہے, دل میں خوشیاں بڑھتی جاتی ہیں. اب واپس گھر جائیں گے, اب بیوی سے ملاقات کریں گے, بچوں سے ملاقات کریں گے, اب اپنے گھر میں جا کر آرام کریں گے. باہر رہ کر اس کو اچھے سے اچھے ہوٹل میں کمرہ مل جائے, اچھے سے اچھے ہوٹل میں کھانے کا انتظام ہو, لیکن وہ خوشی نہیں ہوتی جو اپنے گھر میں ہوتی ہے. بالکل اسی طرح جب کوئی انسان دنیا میں پیدا ہوتا ہے, پیدا ہوتے ہی اس کی الٹی گنتی شروع ہو جاتی. وہ ایک عمر لے کر آیا ہے جس میں کوئی اضافہ نہیں ہو سکتا, ایک سیکنڈ بھی اس کو بڑھایا نہیں جا سکتا. اِنَّ أَجَلَ اللَّهِ إِذَا جَاءَ لَا يُؤَخَّرُ. اللہ نے جس کے لیے جو مدت مقرر کی ہے وہ مدت آگے نہیں بڑھائی جا سکتی. وقت آئے گا, انسان رخصت ہو جائے. دنیا کی یہ زندگی اصل میں مسافرت کی زندگی, جیسے آدمی گھر سے باہر جاتا ہے کمانے کے لیے, اپنے شہر میں رہنے والے, اپنے وطن میں رہنے والے بھی تو آخر اپنی ضروریات کے لیے گھر سے باہر جاتے ہیں. صبح نکلتے ہیں آفس کے لیے, فیکٹری کے لیے, کمپنی کے لیے, مارکیٹ کے لیے, دکان کے لیے, شام میں واپسی ہوتی ہے. ذہن میں ہوتا ہے نا ہاں جانا ہے, اتنی دیر کے بعد جانا ہے. گھر سے فون آتا ہے بیگم کا, تو اتنا کرتے ہیں ہاں بس ابھی 2 گھنٹے باقی ہیں پھر آ رہا ہوں. تو آدمی کو اپنا گھر چھوڑ کر جانا پڑتا ہے اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے. یہ جو ہم دنیا میں آئے ہیں, سچی بات یہ ہے کہ ہم اپنا گھر چھوڑ کر آئے ہیں اپنا گھر بنانے کے لیے, اپنا گھر چھوڑ کر آئے ہیں اپنا گھر بسانے کے لیے, اپنا گھر چھوڑ کر آئے ہیں اپنی اچھی زندگی کی تیاری کرنے کے لیے. یہ دنیا ہمارا گھر نہیں ہے, اور یہ دنیا رہنے کے قابل جگہ بھی نہیں ہے. کبھی انسان گرمی سے پریشان, کبھی سردی سے پریشان, کبھی بارش سے پریشان, پانی برسے تو پریشانی, نہ برسے تو پریشانی, ہوائیں چلیں تو پریشانی, نہ چلیں تو پریشانی, ہمیشہ انسان پریشان رہتا ہے.
किसी इंसान को भी यहां मुकम्मल सुकून नहीं मिलता। सुकून सिर्फ उसे मिलता है जिसने अल्लाह से दिल लगा लिया और दुनिया से अपने को काट लिया, चाहे जाहिरी और अमली तौर पर वो नहीं कटा, घर में रहता है, बाल बच्चों के साथ रहता है, लेकिन कल्बी एतबार से अपने को दुनिया से काट लिया, तभी सुकून मिलता है। जब तक दिल दुनिया से लगा हुआ है सुकून नहीं मिलता। पता चला दुनिया सुकून की जगह नहीं, और जिस जगह सुकून न हो वहां रहने में क्या मजा। ये दुनिया रहने की जगह नहीं है, ये दुनिया काम करने की जगह है। आप देखें, आप अपना घर भी बनाते हैं, दुकान भी बनाते हैं। घर में आपने आराम के लिए बेडरूम बनाया होता है, दुकान में तो ऐसा आराम नहीं होता। कोई कहे भाई आपकी दुकान में तो आराम करने की कोई जगह नहीं, तो आप कहेंगे ये आराम की जगह थोड़ी है, ये काम करने की जगह है, ये पैसे कमाने की जगह है, ये बिजनेस करने की जगह है। आराम करने के लिए मैंने घर में रूम बनाया होगा। ये दुनिया आराम की जगह नहीं है। आराम के लिए तो अल्लाह ने जन्नत बनाई है, और अगर अल्लाह ने फजल फरमा दिया, अल्लाह की मेहरबानी हो गई और दुनिया में वाकई हमने वो काम कर लिया जिस काम को करने के लिए अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में भेजा है, तो आराम कब्र से शुरू हो जाएगा। वहां काम नहीं है, वहां आराम है। और जिसने यहां काम नहीं किया वहां उसके लिए दिक्कत है, परेशानी है, वहां सजाएं हैं, मुसीबतें हैं। अल्लाह वहां की सजाओं से, वहां की मुसीबतों से हम सबकी हिफाजत फरमाए। अल्लाह हमें कब्र में भी आराम नसीब फरमाए, जन्नत का आराम भी नसीब फरमाए। हम सबको अल्लाह ने जन्नत में पैदा किया था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की जितनी औलाद है सबकी रूहों को अल्लाह ने एक साथ पैदा कर दिया, और एक मर्तबा बाहर निकालकर ठिकाना भी दिखा दिया। कुरान की जबान में जिसको अहद अलस्त कहा जाता है, एक इकरार लिया था अल्लाह ताला ने, एक अहद लिया था तमाम इंसानों से, मर्दों से भी, औरतों से भी, छोटों से भी, बड़ों से भी। वहां उस वक्त कोई छोटा कोई बड़ा नहीं था, वो तो यहां आने के बाद तरकीब के एतबार से छोटे बड़े हो गए। जैसे ट्रेन के 100 डब्बे हैं अलग अलग खड़े हुए, तो ना कोई छोटा ना कोई बड़ा, ना कोई अफसर ना कोई मफजूल। अब जब उनको रवाना करना है तो यूं एक साथ तो नहीं रवाना होंगे, आगे पीछे रवाना होंगे ना। एक इंजन लगेगा, एक डब्बा पहले उससे जोड़ा जाएगा, दूसरा उसके पीछे, तीसरा उससे पीछे। अब गिनती में जो बाद वाला है वो पीछे हो जाएगा, जो पहले वाला है वो आगे हो जाएगा। ऐसी अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजने की तरकीब बनाई, किसी को बाप बनाए, किसी को बेटा बनाए, किसी को पोता बनाया, वहां सब बराबर था। और जाने के बाद फिर यही हाल हो जाएगा, फला अंसाबा बैनहुम यौमइज़िन वला यतसाअलून। अल्लाह ने फरमाया वहां कोई रिश्ता कोई नसब बाकी नहीं रहेगा। हर शख्स अल्लाह का बंदा है, हर एक को अल्लाह ने अलग अलग पैदा किया है, हर एक अल्लाह के पास अलग अलग जाएगा। वलकद जीतुमूना फुरादा कमा खलकनाकुम अव्वल मर्रा, तुम हमारे पास अकेले अकेले आओगे जैसे हमने तुमको अकेले अकेले पैदा किया था। और फिर हर एक को अपनी जिंदगी का, अपने अमाल का हिसाब देना होगा। अगर वो हिसाब में कामयाब हो जाता है तो रिश्ते काम आएंगे, वरना कोई रिश्ता काम नहीं आएगा। हो सकता है बेटा जन्नत में पहले जाए बाप बाद में जाए, या बेटा चला जाए बाप लटक जाए, हो सकता है बेटा पोता चला जाए दादा रह जाए, इसका उल्टा भी हो सकता है बाप चला जाए बेटा रह जाए। जिस तरह हर एक की अपनी अलग अलग जिंदगी है, हर एक का अपना अलग अलग ईमान है, हर एक को अलग अलग अपनी जन्नत की तैयारी करनी है, तो सबको अल्लाह ताला ने जन्नत में पैदा किया था, और सबको एक मरतबा जन्नत में ही बाहर निकाल कर उनसे एक अहद लिया था, तो सब देख रहे हैं ये है हमारा घर। इसीलिए जन्नत में जाने का शौक हर एक के अंदर होता है, ये फितरी शौक है, एक बार देख कर आएगा। हर
इनके दिल में अल्लाह ने जन्नत में जाने का शौक रखा। दुनिया का हर इंसान जिस बेचारे को आखिरत पे यकीन नहीं है वो उसी शौक में अपनी दुनिया को जन्नत बनाना चाहता है, बना नहीं पाता, स्थिति बनाने की जगह मैं ऐसा घर बनाऊ, मैं ऐसी गाड़ी लू, मैं ऐसा इंतजाम करूं, मैं यूं करूं यूं करूं। किसी 80 साल के बूढ़े से पूछिए, अगर उसने अल्लाह से दिल नहीं लगाया, अगर उसके दिल में आखिरत पे यकीन नहीं है तो वो कम से कम आगे और 100 साल का प्लान बता देता। आगे 80 घंटे का पता नहीं है लेकिन प्रम मरतबा मुल्क के बहुत मशहूर शहर में बहुत मशहूर शख्सियत के साथ दुनिया के एतबार से बहुत मशहूर बैठे, बहुत बूढ़े थे, बातचीत चल रही थी, फिर हम तो खामोश ही बैठे थे सुन रहे थे उन लोगों की बात। वो तो लंबे लंबे प्लान बताए जा रहे थे, जो करना है जो करना है जो करना है, कम से कम 100 साल में तो वो सब पूरे होने वाले नहीं थे। बैठ के सोच रहा था इंसान को अपनी जिंदगी के बारे में कितना धोखा होता है, पता नहीं किस दिन स्विच ऑफ कर दिया जाए, बल्ब फ्यूज हो जाए, दिल की धड़कन बंद हो जाए। ये क्या चीज है असल में? इसकी बुनियाद गलत नहीं है, इसकी बुनियाद है जन्नत का शौक जहां हमेशा की जिंदगी मिली। इसकी बुनियाद है जन्नत का शौक जहां ऐसा आराम मिलेगा कि उससे बढ़कर आराम का तस्वीर नहीं हो सकता। ये शौक अल्लाह ने इंसान की फितरत में डाल दिया है। किसी शौक को पूरा करने के लिए अल्लाह ने दुनिया में भेजा है कि अब जाओ तैयारी करो, और अबिया इकराम अलैहिस्सलाम को भेजा ताकि वो इंसानों को रास्ता बतलाए कि शौक को कैसे पूरा करना है, जन्नत कैसे बनेगी। और क्योंकि दुनिया में इंसान हालत इम्तिहान में, इसके साथ में शैतान को भी भेजती। नजारा ने जिक्र फरमाया हजरत आदम अलैहिस्सलाम की सारी औलाद को एक साथ जमा करके अल्लाह ने एक सवाल किया था, वइन अखذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى। सबको जमा किया था अल्लाह, मैं भी था आप भी थे हमसे पहले वाले भी थे हमारे बाद जो आएंगे वो भी थे, सब एक साथ थे, तो सब पैदा हो चुके थे तब सब जमा हुए ना। मालूम हुआ ये तो दुनिया में भेजने की तरकीब है, कितने आए कितने नहीं आए, कितने आने वाले हैं कितने जाने वाले, ये दुनिया में भेजने की तरकीब है। इंसानी रूहों को अल्लाह ने एक साथ पैदा किया, तो अभी दुनिया में भेजा नहीं था तो कहां पैदा किया। अभी हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में उतारे नहीं गए थे तो ये कहां सब जमा किए गए थे, कहां सवाल किए गए थे। और ऐसा थोड़ी जब सबको जमा करके अल्लाह ने सवाल किया तो आंखों में पट्टी बांधती थी कुछ देखना नहीं, एक बार सब जन्नत देखकर आए। सोचिए तस्वीर कीजिए, एक बार सब जन्नत देखकर आए, अल्लाह करे दोबारा भी देखना नसीब हो। पहली बार तो यकीनन सब देख कर आए हैं, दोबारा सबके लिए देखना यकीनी नहीं है। अब मेहनत करनी पड़ेगी, तैयारी करनी पड़ेगी। खुशनसीब हैं वो लोग जिनको दोबारा देखना नसीब होगा, और जो दोबारा देखेगा फिर हमेशा के लिए देखेगा, फिर कभी निकाला नहीं जाएगा। खालिदी नबी आबादा तो फिर दोबारा जो जन्नत में जाएगा वो हमेशा के लिए जाएगा, कभी नहीं निकाला जाए। तो अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में भेजा है जन्नत की तैयारी के लिए। जिंदगी छोटी है, काम ज्यादा है, नॉर्मल जिंदगी गुजार के जन्नत की तैयारी नहीं हो सकती, काम ज्यादा। इसलिए अल्लाह चाहते हैं कि हर इंसान
इंसान के दिलो दिमाग पर हर वक्त आखिरत की तैयारी छाई रहती है। हर वक्त उसे फिक्र हो, सोते में, जागते में, घर में, बाजार में, दुकान में, फैक्ट्री में, जॉब में, ऑफिस में, बाल बच्चों के साथ, अंदर बाहर, हर वक्त उसे आखिरत की फिक्र हो। फिर भी जन्नत की तैयारी नहीं हो पाई। जिंदगी भर की इबादतें एक गिलास पानी की कीमत नहीं बच सकती। एक रिवायत नकल की है बाज़रात ने कि बनी इसराइल में कोई आदमी था, बहुत नेक और मुत्तकी था। उम्र भी अल्लाह ने उसको खूब लंबी दी थी। पुराने जमाने में लोगों की उम्र लंबी होती थी, जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ता जा रहा है उम्र घटती जा रही है, तमन्नाएं बढ़ती जा रही है। छोटी छोटी उम्रों में लोग ज्यादा काम कर लेते हैं, स्पीड बढ़ गई। पहले हज करने जाते थे तो मुहर्रम में रवाना होते थे, पता नहीं होता था हज तक मक्के मुकर्रमा पहुंचेंगे। कभी ऐसा होता था हज हो जाता था उसके बाद पहुंचते थे, कब पहुंचेंगे पता नहीं। समंदर में हवाएं चलती थी, कश्तियां हवाओं के रहमो करम पर होती थी, कभी सही सिमत पर कभी गलत सिमत में चली जाती थी, बह जाती थी, फिर किसी तरह उनको लेकर के जाती थी। कितनी मरतबा ऐसा होता था हज हो जाता था उसके बाद पहुंचते थे, फिर पड़े रहते थे अगले हज तक। वही जिंदगी के बहुत मसाइल भी नहीं होते थे, फाके करते थे, किसी तरह गुजर बसर करते थे, इंतजार करते थे। और अब 22-23 दिन में हज करके वापस आ जाते हैं। कितने लोग हैं आपके बेंगलोर के जो मुख्तसर प्रोग्राम बनाते हैं, 22-23 दिन में माशाल्लाह घर से जाकर हज करके वापस आ गए। तो स्पीड बढ़ती ना, कम वक्त में ज्यादा काम होने लगा, इसीलिए अल्लाह ने जिंदगियां लटा दी। अब तुम्हें बहुत लंबी लंबी जिंदगी की जरूरत नहीं है, तुम थोड़े से वक्त में दुनिया का भी अपना साफ काम कर लोगे और इसी थोड़े से वक्त में तुमको अपनी आखिरत का भी सारा काम करना है। तुम्हारी इसराइल का एक नेक इबादत गुजार आदमी था या किसी और कौम का, पिछली किसी कौम का, उसने देखा समंदर में टापू है, सोचा मैं वहां चला जाता, कोई आएगा नहीं, किसी से फजूल बातचीत करनी नहीं होगी, वहां के जो दरख्त हैं उन दरख्तों के फलों पर गुजारा कर लूंगा। अजीब बात है, समंदर के किनारे आमतौर से हमने देखा पहाड़ों पर भी तुम चिट्टे का पानी, हमारे यहां हिंदू यहां कभी कभी धोखा हो जाता है, मैं कहा सोचना पड़ा नहीं, हम हिंदुस्तान में कहीं बाहर नहीं। हमारे महाराष्ट्र में जो साहिली इलाका है कोकण कहते हैं उसको, वहां पास जगहों पर समंदर के किनारे, बिल्कुल समंदर के किनारे करीब में पहाड़ियां हैं, उन पहाड़ियों के ऊपर अल्लाह वालों के मजार आते हैं। अल्लाह के नेक बंदे आए और अलग थलग रहकर उन्होंने अपनी जिंदगी गुजारी, अल्लाह की इबादत की। और ऐसा नहीं है कि वो उनको दुनिया की और मखलूक की कोई फिक्र नहीं होती थी, वो वहां से बैठ करके जो तवज्जो हाथ डालते थे ना, उससे नीचे काम करने वालों के काम में बरकत होती थी और हिदायत बैठती थी, वो वहां बैठ कर भी काम करते थे। तो मुझे वहां के पास उलमा ने बताया, मुझे तो ऊपर जाने का इत्तेफाक नहीं हुआ, कि हर पहाड़ी के ऊपर जहां किसी अल्लाह वाले की मजार है, एक मीठे पानी ले जा पाया, नीचे समंदर का नमकीन पानी और ऊपर पहाड़ के ऊपर मीठे पानी का चश्मा। अल्लाह की शान, अल्लाह की कुदरत, बस अल्लाह अल्लाह है। तो समंदर में एक छोटा सा काम जिसमें ठंडा दरख्त भी है, पानी भी है, और क्या चाहिए उस अल्लाह के नेक बंदे को, और क्या जरूरत थी, बस खाने का इंतजाम, पानी का।
उसने वहां जाकर पूरी जिंदगी सिर्फ इबादत में गुजारी, वहां कोई और है ही नहीं तो किससे आदमी बातें करेगा, काहे में वक्त जाया करेगा। जरूरत के मुताबिक थोड़ी देर सोइए, बाकी नमाजें पढ़ रहे हैं, जिक्र कर रहे हैं, तिलावत कर रहे हैं, जो भी अल्लाह की किताब थी उस वक्त उसकी तिलावत कर रहे हैं, अल्लाह को याद कर रहे हैं। 500 साल गुजारे, 500 साल फिर उसकी वफात हुई। अल्लाह के दरबार में पेशी हुई, अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया ले जाओ मेरे बंदे को जन्नत में, मैंने अपने फजल से इसको जन्नत दे दी। तो उसने कहा अल्लाह मेरी इबादत, दुनिया के मजे दुनिया की लज्जतें मैंने छोड़ी, बाल बच्चों को छोड़ा, आबादी को छोड़ा, समंदर के टापू में पूरी जिंदगी पड़ा रहा, आपकी इबादत करता रहा, और उसका कोई तस्कर ही नहीं। आप फरमा रहे मैंने अपने फजल से, ठीक है आपका फजल है लेकिन मेरी इबादत की भी कोई गिनती है। उन्होंने फरमाया अच्छा इसको बदलाओ, इसकी इबादत की क्या कीमत है, जाओ फरिश्तों जरा इसे घुमा के लाओ। फरिश्ते घुमाने लेकर चले, जब जन्नत के पास से गुजरे तो बड़ी ठंडी ठंडी हवाएं आई, खूबसूरत मनाजिर नजर आए, दिल लपकने लगा कितनी जल्दी मैं अंदर चला जाऊं। थोड़ी देर के बाद फरिश्ते लेकर जरा दूसरी तरफ, अब गरम गरम हवाएं आने शुरू हुई, आग की लपट महसूस होने लगी, मौसम बदला तो प्यास लगी। थोड़ी देर में वो प्यास से इतना बेचैन हो गया कि उसने फरिश्तों से कहा एक गिलास पानी मिल सकता है? फरिश्तों ने कहा बिल्कुल मिल सकता है लेकिन यहां फ्री सर्विस नहीं है, यहां हर चीज की एक पेमेंट है, अदायगी करोगे तो मिल जाए। पैसे तो थे नहीं उसके पास, फरिश्तों ने कहा नहीं यहां पैसे नहीं, यहां तो इबादतों से पेमेंट करनी होती है, नेकियों से पेमेंट करनी होती है। तो उसने कहा ठीक है एक गिलास पानी मंगा दो ठंडा, क्या देना है? 250 साल की मकबूल इबादतें देनी है। उस सन्नाटे में आ गया सिर्फ एक गिलास पानी के लिए 250 साल की मकबूल इबादत है। एक मरतबा अफ्रीका के किसी मुल्क का सफर कर रहे थे, मुंबई से हमारी फ्लाइट लेट हुई, रास्ते में जहां फ्लाइट चेंज करनी थी वहां फ्लाइट मिस हुई, 10 घंटे इंतजार करना था नैरोबी एयरपोर्ट। अब उन लोगों ने जो खाना दिया पानी दिया वो तो थोड़ी देर में खत्म हो गया, अब खरीद कर लेना है। एक दुकान पर पहुंचे भी पानी चाहिए, हाँ मिल जाएगा आधे लीटर की बोतल $2 की, आधा लीटर पानी $2 कम से कम 70 रुपए का तो होगा ना, $1 140 रुपए का आधा लीटर पानी, इस महीने में कोई है जो बेंगलोर में खरीदे 140 रुपए का आधा लीटर पानी? लेकिन जब गले में कांटे पड़ते हैं और प्यास लगती है तो फिर तो आदमी अपना कुर्ता पैजामा भी बेचने को तैयार हो जाएगा, खरीदना पड़ता है, खर्च करना पड़ता है। वो सोच में पड़ गया 250 साल की इबादतें एक गिलास पानी के लिए, नहीं नहीं मैं इतना महंगा पानी नहीं खरीदूंगा। फरिश्तों ने कहा तुम्हारी मर्जी, चाहिए तो मिल जाएगा अदायगी करनी पड़ेगी, नहीं चाहिए तो मत खरीदो। थोड़ी देर के बाद उसने हिसाब लगाया चलो दे देता हूं, फिर भी तो 250 साल की बचेंगी ना, वो भी कम थोड़ी है। ऐसे मौके पर आदमी हिसाब लगाता है इसके बाद भी तो इतने पैसे बच जाएंगे मेरे पास। उसने 250 साल की इबादतें देकर एक गिलास पानी ले लिया, फरिश्ते थोड़ी देर और उसी इलाके में टहलाते रहे बचा के देखो अपनी इबादतें। थोड़ी देर के बाद फिर प्यास लगने लगी, अब जब प्यास लगने लगी तो प्यास की तकलीफ कम और बची हुई इबादतों में जाने की तकलीफ ज्यादा। थोड़ी देर के बाद फिर उसे लगा अब तो जान निकल जाएगी, मरता क्या ना करता। उसने कहा भाई जो बची है वो भी ले लो, पानी तो पिला दो। फरिश्तों ने दोबारा पानी पिलवा दिया, अब हाथ खाली। फरिश्ते वापस लेकर आए, अल्लाह ने फरमाया इसके पास कुछ नहीं बचा, ले जाकर जहन्नम में डाल दो। अल्लाह मेहरबानी फरमा, अल्लाह मैंने आपकी कभी नाफरमानी नहीं की,
अल्लाह पल पल आपकी याद में गुजारा था, अल्लाह मेहरबानी फरमा दी के, अल्लाह फजल फरमा दी के। अल्लाह ने फरमाया यही तो मैंने तुझसे पहले कहा था, मैं तुझे अपने फजल से जन्नत में भेज रहा हूँ। हमेशा हमेश की जन्नत और जन्नत की हमेशा हमेश की नेमतें उनके मुकाबले में थे। 500 साल की इबादत की क्या हैसियत है, मैं अपने फजल से तुझे जन्नत में भेज रहा हूँ। फिर अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया जा मेरे बंदे को मेरे फजल से ले जाओ जन्नत में। इस किस्म के किस्से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको सुनाए हैं समझाने के लिए। किसी को अपनी इबादतों पर नाज न हो, किसी को अपनी मेहनतों पर नाज न हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नत में जो जाएगा अल्लाह के फजल से अल्लाह की मेहरबानी से जाएगा। सहाबा किराम ने हैरत से पूछा हुजूर आप भी? फरमाया हाँ मैं भी अल्लाह की मेहरबानी से। अगर अल्लाह का रहम हो गया, अगर अल्लाह ने करम फरमा दिया तो मैं भी अल्लाह की मेहरबानी से जाऊंगा। जब ये यकीन दिल में उतर जाता है तो फिर कोई गुरूर नहीं होता, फिर कोई पढ़ाई नहीं होती, फिर अपनी इबादतें दिखाने का शौक नहीं होता, फिर तो उनको छुपाने का शौक होता है, फिर तो रो रो कर अल्लाह से गिड़गिड़ाने का शौक होता है। अल्लाह मेहरबानी फरमा दी के, अल्लाह ने मेहरबानी फरमा दी तो काम बनेगा, अल्लाह की मेहरबानी नहीं हुई तो सारी दुनिया चाहे जितनी तारीफ करे कोई काम बनने वाला नहीं। जब इंसान अपनी आजजी का इकरार कर लेता है, जब मान जाता है कि मेरे करने से कुछ नहीं होगा, तो अल्लाह कहते हैं अब मैं तेरे करने से सब कुछ करूंगा, अब मैं तेरे अमल का बदला दूंगा। लेकिन चूंकि सफर लंबा है, फासला तवील है, वक्त कम है, हिम्मतें भी कम है, इसलिए अल्लाह ने ऐसा इंतजाम किया कुछ तुम चलो कुछ हम समेटेंगे मसाफर को। जैसे दुनिया के बड़े एयरपोर्टों में चलते हुए रास्ते होते हैं ना, कुछ तुम चलो कुछ रास्ते समेटे जाएंगे, रास्ते खुद चल रहे होते हैं पीछे की तरफ और आगे की तरफ ले चलते हैं इंसान। तो अल्लाह ताला ने कहा मेरे बंदो तुम मेहनत करो, जो तुमसे हो सकता है तुम करो, हम तुमको कुछ खास मौके देंगे। जैसे एक आदमी बाजार में दुकान लेकर बैठता है, मंसूबे उसके बहुत बड़े बड़े होते हैं, रोजाना उसकी जो आमदनी होती है उससे सारे मंसूबे नहीं पूरे हो सकते। वो इंतजार करता है सीजन का, सीजन आएगा एकदम से ज्यादा कमाई हो जाएगी, बच्चों की शादी कर लूंगा, घर बना लूंगा, कोई जमीन का टुकड़ा खरीद लूंगा, हज का इंतजाम कर लूंगा, उमरे का इंतजाम कर लूंगा। उसे इत्मीनान होता है इंशाल्लाह सीजन में ज्यादा आमदनी होगी तो मैं ज्यादा काम कर लूंगा, थोड़ी मुद्दत में ज्यादा मंसूबे पूरे हो जाएंगे। अल्लाह ताला ने भी इसका इंतजाम किया है। ईमान वालों को जो वाकई जन्नत बनाना चाहते हैं, जो आखिरत की फिक्र करना चाहते हैं, अल्लाह ने सिर्फ उनको सीजन दी है। रमजान भी उन्हीं में से एक है। 11 महीनों के बाद एक महीना अल्लाह ने रमजान का अता फरमाया। काहे के लिए? मेरे बंदे मुझे राजी करने के लिए मेहनत कर रहे हैं, वक्त कम है, काम ज्यादा है, मैं इनकी मदद कर देता हूं, मैं इनका काम आसान बना देता हूं। जन्नत सजाई जाती है रमजान के लिए, रमजान के लिए सजाई है। कोई नहमत तो नजर नहीं आती, आंख वालों को नजर आती है। जब दिल की आंखें खुलती हैं जन्नत की नहमतें दिल की आंखों से नजर आती हैं, जन्नत का शौक पड़ जाता है, अल्लाह से मिलने का शौक पड़ जाता है, क्योंकि अल्लाह से मुलाकात की जगह भी जन्नत है। एक आम आदमी को जन्नत में जाने का शौक होता है जन्नत की नेमतों की वजह से। जिसका दिल अल्लाह से लग जाता है उसे किसी नेमत से कोई दिलचस्पी नहीं रह जाती, उसकी सारी दिलचस्पी अल्लाह की जात से होती है। उसे जन्नत में जाने का शौक होता है इसलिए कि जन्नत अल्लाह के दीदार और अल्लाह की मुलाकात की जगह है। अल्लाह का दीदार ईमान वालों को जन्नत में होगा, अल्लाह से मुलाकात ईमान वालों की जन्नत में होगी। उनको जन्नत में जाने का शौक इसलिए होता है कि यहां अल्लाह से मुलाकात हो। एक आदमी ने अपना घर बनाया हुआ 5-star होटल से भी ज्यादा बनता, अब वो किसी जगह जाए उससे कहे हमने आपको लिए फला होटल में कमरा बुक कर दिया, उसे उस कमरे से क्या दिलचस्पी होगी, उससे अच्छा कमरा उसका है, उसे उस होटल से क्या दिलचस्पी होगी, उससे अच्छा घर उसका है।
लेकिन वो यहाँ आया है अपने महबूब से मुलाकात करने के लिए, अपने दोस्त से मिलने के लिए, और जो बताया गया फना कमरे में आप इंतजार करें, आपके दोस्त को वहीं आकर मिलना है। अब उसे पूरा कमरा अपने घर से ज्यादा खूबसूरत लगने लगेगा, अब उसे कमरे की हर चीज अच्छी लगने लगेगी। क्यों? जिसकी मोहब्बत में गिरफ्तार है, जिससे मिलने के लिए आया है, उससे यहाँ मुलाकात होने वाली है। जो अल्लाह के आशिक है उन्हें नेमतों से कोई दिलचस्पी नहीं होगी, उनको जन्नत की हर नेमत इसलिए अच्छी लगेगी कि इस जन्नत में अल्लाह से मुलाकात हो, यहां अल्लाह का दीदार हो। एक अल्लाह वाले के सामने जन्नत की नेमतों का तस्करा हो रहा था, बहुत बड़े अल्लाह के नेक मकबूल बंदे थे, उनके सामने जन्नत की नेमतों का तस्करा हो रहा था। ये जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं ना, ये अपने को हकदार नहीं समझते, ये हमेशा डरते रहते हैं, अल्लाह की मेहरबानी होगी तो काम बनेगा, मेरे पास तो कुछ है नहीं, उनको अपना कोई अमल नहीं नजर आता। तो फरमाने लगे, अगर अल्लाह ने मेहरबानी फरमा दी, अगर अल्लाह ने मेहरबानी फरमा दी और इस फकीर को भी बख्श दिया और जन्नत भी भेज दिया, तो मैं तो दरख्वास्त करूंगा अल्लाह अपने अर्श के नीचे एक मुसल्ले की जगह दे दीजिए, यानी बस नमाज पढ़ता रहूं और आपका दीदार करता रहूं। इसलिए कि नमाज में दुनिया में दिल से अल्लाह का दीदार होता है। अंता खुदा रब्बका कअन्नका तरा फइन लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक, कि अपने रब की इस तरह इबादत करो गोया तुम उसे देख रहे हो, और जब वहां खड़े होंगे तो खुली आंखों से अल्लाह का दीदार। यानी जन्नत में जाने का शौक भी अल्लाह से दीदार। एक दूसरे बुजुर्ग गुजरे हैं हजरत मौलाना फजल रहमान बिन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह, उनके सामने जन्नत का तस्करा हुआ, बड़े अजीब शान के बुजुर्ग थे। फरमाया, हाँ अगर अल्लाह ने फजल फरमा दिया और जन्नत में भेज दिया, अगर कोई हूर आएगी मैं उससे कहूंगा बीवी बैठ जाओ अल्लाह का कलाम सुनाओ। सारी दिलचस्पी अल्लाह की जात से, हूरों को बैठा करके भी कुरान सुनेंगे, उनकी खूबसूरत आवाज से, उनकी खूबसूरत आवाज में अल्लाह का कलाम सुनाएंगे, सारी दिलचस्पी अल्लाह की जात से। अल्लाह हमें भी अपनी ऐसी मोहब्बत नसीब करता, हमारा सारा बिगाड़ इसीलिए तो है कि दिल अल्लाह की मोहब्बत से खाली है। जब अल्लाह की मोहब्बत होती है तो फिर डर लगता है कोई ऐसा काम ना होने पाए जिससे ये मोहब्बत घट जाए, कोई ऐसा काम ना होने पाए जिससे तेरा महबूब रब मुझसे नाराज हो जाए, जिससे अल्लाह नाराज हो जाए, अल्लाह से दूर करने वाला कोई काम ना होने पाए। हर वक्त इंसान आखिरत की फिक्र में रहता है, जमीन पर चलता है, जन्नत में जीता है। ऐसे बंदे होते हैं अल्लाह के, गोया आखिरत में जी रहे होते हैं। उनको अल्लाह ताला ने मजीद तरक्की करने के लिए खास मौके अता फरमाए। अभी रमजान शाबान की खास रात गुजरी, ये भी उन्हीं मौके से। रमजान का पूरा महीना अल्लाह ताला ने अता फरमाया। रमजान के सिलसिले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अव्वलुहु रहमा व औसतुहु मगफिरा व आखिरुहु इत्कुम मिनन नार। पहला अशरा रहमत है, दूसरे अशरे में मगफिरत होती है, तीसरे अशरे में जहन्नम से आजादी मिलती है। इरशाद फरमाया, नफल की कीमत फर्ज के बराबर, फर्ज की कीमत 70 फराइज के बराबर कर दी जाती है। बंदा अल्लाह की मोहब्बत में भूखा प्यासा रहता है, उसके मुंह से भूख की वजह से मेहते से मेहता खाली होने के नतीजे में जो बू पैदा होती है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वला खलूफ फमि सआइम अत्यबु इंदल्लाह मिन रीहिल मिस्क। रोजेदार के मुंह से जो बदबू आती है वो अल्लाह को मुश्क की खुशबू से ज्यादा अच्छी लगती है। ये मौका अल्लाह ताला ने अता फरमाया जन्नत बनाने के। ये भी काफी नहीं था और जरूरत थी, तो अल्लाह ताला ने लैलतुल कद्र अता फरमाया, खैरुम मिन अल्फ शहर, जिसकी इबादतें 1000 महीनों की इबादतों से अफजल, एक रात 1000 महीनों से अफजल। ये अल्लाह की मेहरबानी है, कुछ तुम चलो कुछ हम चलाएंगे। चलते हुए रास्ते, जैसे किसी जगह जा रहे हैं, किसी से मुलाकात के लिए जा रहे हैं, अब 10 मंजिले पर जाना है, 20 मंजिले पर जाना है, चढ़कर जाना आसान नहीं, कोई जीरे से चढ़े हुए व्यक्ति देर लगेगी, लिफ्ट के जरिए पहुंचा देते हैं, तेज रफ्तार लिफ्टों के जरिए पहुंचा देते हैं। लेकिन किसको पहुंचाते हैं लिफ्ट के जरिए? जो चल रहा हो, जो जा रहा हो, जो अपने घर में बैठा हो, उसको नहीं। तो दुनिया की ये जिंदगी अल्लाह ने हमें आता फरमाई है आखिरत की तैयारी करने की, दुनिया बनाने के लिए नहीं, दुनिया की जरूरतें पूरी करने का अल्लाह ने हुक्म दिया।
दुनिया की इजाजत नहीं है, दुनिया की जरूरतें पूरी कर लो, रहने के लिए घर बना लो, जरूरत के लिए सवारी खरीद लो, अपने लिए इंतजाम कर लो, अपने बाल बच्चों के लिए इंतजाम कर लो, लेकिन जरूरत समझकर सब कुछ करना, इसको मकसद न बना लेना, इससे दिल न लगा लेना। दिल लगाना अल्लाह से, दिल लगाना आपस से। अगर नफरत नहीं, अगर इस सबक को भूल गए तो मौसम तो बच नहीं सकते, उल्टी गिनती तो चल रही। जैसे आप अपने मोबाइल में अलार्म लगा दें और फिर उसको नॉर्मल हालत में कर दें तो नजर नहीं आता कितने बजे का अलार्म लगाए, नजर आता है। एक सेकंड पहले तक भी किसी को मालूम नहीं कि अलार्म लगा हुआ है, और जैसे ही वक्त होता है अलार्म बजना शुरू हो जाता है। बिल्कुल इसी तरह अल्लाह ताला ने हम सब की मौत का अलार्म भी सेट किया हुआ है, पहले से अंदाजा भी नहीं होता, जैसे ही वक्त आता है मौत आ जाता है। अल्लाह धोखा खाने से हमारी हिफाजत करता है। जिंदगी एक धोखा है, वह मलहया तो दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, जिंदगी धोखा है। अल्लाह इसके धोखे से हमारी हिफाजत करवाए। अगर खुदा ना खास्ता कोई धोखा खा गया और उसने जिंदगी में आखिरत की तैयारी नहीं की, मौत जब आती है ना, रूह बाहर बाद में निकलती है, सामने के पर्दे पहले रहते हैं। अचानक पर्दे हटा दिए जाते हैं, अचानक आखिरत के मनाज़िर नजर आने लगते हैं, और उसकी अपनी पूरी जिंदगी सेकंड के भी किसी छोटे से हिस्से में एकदम से उसकी नजर के सामने घूम जाती है पूरी जिंदगी, जो कि फिर जिंदगी जमान और मकान के कैद से आजाद हो चुकी होती है। और जब कोई चीज जमान और मकान के कैद से बाहर हो जाए तो उसको लौटने में, उसको सामने से गुजरने में वक्त नहीं लगता। तब इंसान को हसरत होती है, जाना है यहां, और तैयारियां उसकी की थी जिसको छोड़ दिया, फना प्लॉट, फना प्लॉट, फना फ्लैट, फना गाड़ी, इतना बैंक बैलेंस, ये सब मैंने किया जिसको मैं छोड़कर भी जा रहा हूं, और जहां जाना है वहां के लिए तो मैंने कोई एक प्लॉट भी नहीं बनाया, वहां के लिए तो कोई तैयारी नहीं की मैंने, यहां बनाने के लिए मैं उस अल्लाह की नाफरमानी करता रहा जिसके पास अब मुझे जाना है। अब उसको तमन्ना होगी, काश की जान सौ मिल जाए, अब मैं ये गलती नहीं करूंगा, अब मैं इस गलती को नहीं दोहराऊंगा, अब मुझे एक चांस और मिल जाए तो मैं आखिरत बनाऊंगा, एक एक पल आखिरत बनाने के लिए गुजारूंगा। अल्लाह की तरफ से जवाब मिलेगा, बस अब इन बातों में कुछ नहीं रखा, अब तुम्हारी यह तमन्ना कभी पूरी नहीं हो सकती, हमने तुमको कोई मामूली मोहलत नहीं दी थी, हमने तुमको कुछ कम वक्त नहीं दिया था, हमने तुमको इतना वक्त दिया था जिसमें तुम अपनी आखिरत बना सकते थे, जिसमें तुम अपनी जन्नत बना सकते थे। अल्लाह ये नहीं पूछे कि कितनी लंबी जिंदगी मिली, अल्लाह ये पूछे कि जिंदगी कैसे गुजरी, छोटी मिली चाहे बड़ी मिली। अगर अल्लाह शर्त लगा देते 60 साल इबादत करोगे तब जन्नत मिलेगी, जो 50 साल में मर जाता हूं उसका क्या होगा। अल्लाह कहते हैं मेरा कहना मानोगे जन्नत मिलेगी, किसी को 600 साल की जिंदगी मिल जाए अल्लाह का कहना ना माने जाए हो गई जिंदगी, और किसी को 60 साल की, 50 साल की, 40 साल की, उससे भी कम की जिंदगी मिले और वो अल्लाह का कहना माने, वो वसूल करके चला गया, वो कामयाब होकर चला गया। लेकिन जिंदगी एक बार है, दो बार दुनिया में अल्लाह ने एक मरतबा भेजा है, दूसरी मरतबा नहीं, बनाने के लिए भेजा है, तैयारी करने के लिए भेजा है। मौत का एक वक्त मुकर्रर है, वो ना आगे हो सकता है ना पीछे हो सकता है। हत्ता इदा जा अहदहुमुल मौत, जब किसी की मौत आएगी, قال رب ارجعون, ना फरमानों का तस्करा चल रहा है पीछे से, अल्लाह फरमा रहे हैं नाफरमानों में से जब किसी की मौत आती है तो ये कहते हैं अल्लाह वापस कर देंगे,
लअल्ली अअमलु सालिहन फीमा तरकत, मैं जिस जिंदगी को छोड़कर आया हूं, मैं जिस दुनिया को छोड़कर जा रहा हूं, अब मुझे उस दुनिया में एक मरतबा और वापस कर दीजिए, मैं नेक अमल करूंगा। कल्ला, अब कुछ होने वाला नहीं। इन्ना कलिमतुन हुवा काइलुहा, इन बातों की कोई वैल्यू नहीं, कोई हैसियत नहीं, बस वो अपनी जबान से कहेगा। वमिन वराइहिम बरज़खुन इला यौमि युबअथून, अब तो कयामत तक का इंतजार है, अब तो कयामत तक की बरज़ख है। नेक काम किया है तो अच्छे हाल में इंतजार करना है, जिंदगी साए करके आए तो बुरे हाल में इंतजार करना। तो मेरे दोस्तों, हम दुनिया में आए हैं अपनी आखिरत बनाने के लिए, अल्लाह के लिए की बात हमारे समझ में आए। अल्लाह रहमान है, रहीम है, रऊफ है, करीम है, बहुत मेहरबान है अल्लाह ताला। ये अल्लाह ताला की मेहरबानी है, जो बंदे चलते हैं अल्लाह उनको और तेज चलाते हैं, अल्लाह उनको सवारियां मुहैया करते हैं। अल्लाह ने इसी आखिरत को बनाने के लिए हमें खास मौका अता फरमाया है, रमजान मुबारक। आज रमजान का पहला दिन, अल्लाह इसका एक एक पल वसूल करने की हमें तौफीक अता फरमाए। ये भी अल्लाह की मेहरबानी है कि हमारा जो सबसे बड़ा दुश्मन है शैतान, जो हमसे बुरा कराता है, रमजान में उसे कैद कर दिया जाता है। बड़े बड़े शयातीन कैद कर दिए जाते हैं, छोटे छोटे खुले रहते हैं। सारी कैद कर दिए जाए तो फिर कमाल क्या रहेगा ईमान वालों का। जैसे किसी के हाथ पर पट्टी बांध दो, वो मजबूत, फिर उसे बाजार से ले जाओ और वो यूं कहे, अल्लाह का फजल है आज मैंने किसी नामहरम को नहीं देखा, कौन सा कमाल क्या तुम्हारे हाथ में तो पट्टी बनी हुई। आप खुली है फिर न देखो जो कमाल है ना, कानों में डॉट लगा दीजिए, कुछ भी सुन न सके। और जो कहे अल्लाह का फजल है और गुना तो मुझसे हुई लेकिन आज मैंने जो भी नहीं सुनी, तुमने सुना ही क्या, तुम्हारे तो कान बनते। और एक गूंगा कहे अल्हम्दुलिल्लाह मुझसे आपका गुना तो हो जाता है, मुझसे दूसरे गुना तो हो जाते हैं, लेकिन वो इशारा करके कहे मैं कभी किसी की कीमत नहीं करता, तू तो कुछ भी नहीं बोल पाता, तू कीमत क्या करे। इससे अल्लाह गुना की ताकत बिल्कुल नहीं छीनते, बाकी रखते, लेकिन ये मेहरबानी है कम कर देते हैं, बड़े बड़े शैतानों को कैद कर देते हैं, ताकि जो हर तरफ से अपना जाल डाल करके फंसाते थे, जरा उनके जाल अलग हो, जरा इंसान को मौका मिले। इसीलिए उमूमन रमजान में इबादतें बढ़ जाती है, मस्जिद में ना आने वाले भी रमजान में आने लगते हैं, अल्लाह को याद न करने वाले भी अल्लाह को याद करने लगते हैं। ये अल्लाह ताला की मेहरबानी होती है। लेकिन मेरे दोस्तों, अल्लाह के यहां इबादतों को वजन मिलता है जब जिंदगी गुनाहों से खाली हो, इसलिए अल्लाह वालों ने फरमाया रमजान में इबादतों की मिकदार तो बढ़ती है, उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। हमारी कोशिश ही होनी चाहिए हमारा पूरा रमजान गुनाह से खाली गुजरे, पूरे रमजान में कोई गुनाह ना हो, ना नजर का गुना, न जबान का गुना, न ख्यालात का गुना, न मामलात का गुना, न अखलाक का गुना, न किसी और किस्म का गुना। हर गुनाह की वो तफसील से बयान करना जरूरी नहीं है। हम सब नियत करें इंशाल्लाह, पहला दिन है, पूरा रमजान गुनाह से खाली गुजारे और फिर बकिया जिंदगी रमजान जैसी गुजारने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। एक महीने में मशक हो जाएगी ना गुनाह के बगैर जीने, तो फिर जितने दिन अल्लाह जिंदा रखेंगे बगैर गुना के रहता है। और कुछ गुना जाहिरी होते हैं, कुछ गुना बातिनी होते हैं, कुछ गुना बहुत खतरनाक होते हैं, आइटम बम से ज्यादा खतरनाक होते हैं। बातिनी गुना यह है कि अंदर की कैफियत अच्छी ना हो, दूसरों को हकीर समझना, अपने को बड़ा समझना, अपने अंदर रुजब होना, अपने को किसी माहिर समझना, अपने अंदर किबर होना, ये अंदर के गुना है जो ऊपर से नजर नहीं आते, लेकिन ये इतने खतरनाक गुना है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसके दिल के अंदर राई के दाने के बराबर भी किबर होगा वो जन्नत में नहीं जाएगा। तो अल्लाह हमारे बातिन की भी इसरार फरमा, अल्लाह अंदर से भी हमको धोकर साफ है। यह रमजान का महीना हमें अल्लाह ताला ने अता फरमाया अल्लाह की मेहरबानी। सोचिए कितने अल्लाह के ऐसे बंदे हैं, कितनी बंदियां हैं जो
जो रमजान के करीब आकर दुनिया से रुखसत हो गए उन्हें रमजान नहीं मिला और उनको नहीं पता था। कितनों का शाबान में इंतकाल हो गया, कितनों का रजब में इंतकाल हो गया, उन्हें थोड़ी मालूम था कि ये रमजान हमें नहीं मिलेगा और हमें भी नहीं मालूम पूरा किसको मिलेगा किसको नहीं मिलेगा। हमें अपनी जिंदगी में एक और रमजान मिल गया, इस पर हम अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें कम है। हमें नहीं मालूम ऐसा मिलेगा कि नहीं मिलेगा, हमें ये भी नहीं मालूम पूरा मिलेगा या नहीं मिलेगा। इसलिए जो मिल गया हम उसकी कद्र कर ले, अल्लाह का शुक्र अदा कर ले, अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी से हमारा काम बन जाए, आगे मिले चाहे ना मिले, अगर अल्लाह राजी हो गए तो काम बन गया, अगर अल्लाह नहीं राजी हुए बार बार मिलता रहे कुछ भी नहीं है। हाँ, अल्लाह अपनी रजा के साथ हमें बार बार रमजान अता फरमाए, बार बार ईद की खुशियां नसीब फरमाए, ये अल्लाह की मेहरबानी। इसलिए तमन्ना तो होनी चाहिए अल्लाह में और दे, लेकिन दुनिया हमारी तमन्नाओं से नहीं चलती, दुनिया अल्लाह के फैसले से चलती है। इसलिए हमें रमजान को आखिरी समझना चाहिए। एक सहाबी से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उन्होंने फरमाया हुजूर को नसीहत करनी के, हुजूर ने फरमाया हर नमाज को आखिरी नमाज समझकर पढ़ा करो, क्या पता अगली नमाज के वक्त तक जिंदा रहोगे या नहीं जिंदा रहोगे, मिलेगी या नहीं मिलेगी, जो मिली है उसकी कदर कर लो। हमें नहीं मालूम पूरा महीना मिलेगा या नहीं मिलेगा, जितना मिला है हम उसकी कदर कर ले। हमें नहीं मालूम अगले साल के रोजे, अगले साल की तरावी और अगले साल की इबादतें मिलेंगी या नहीं मिलेंगी, जो मिली है बस ये तय कर ले। हमें इसी की कदर करके अल्लाह को राजी करना है और इसी में इंशाल्लाह अपनी जन्नत बनानी है। बाकी अगर किसी ने अल्लाह को राजी नहीं किया तो दूसरे जितने सहारे हैं ना सब कच्चे धागे हैं। फलीदानों से काफी सूर, अल्लाह ने फरमाया जब सूर भूकी जाएगी फला अंसाब बैनहुम यौमइज़िन वला यतसाअलून, ना उस दिन कोई रिश्ता काम आएगा ना कोई ताल्लुक काम आएगा, कोई किसी को पलट के पूछेगा भी नहीं, अरे भाई कैसे हो, इतना पूछने वाला भी कोई नहीं होगा। वला यतसाअलून فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, उस दिन वही कामयाब होंगे जिनके अपने जिनका अपना तराजू भारी होगा, जिनके अपने अमाल वजनी होंगे वो कामयाब होंगे। وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ, और जिनके अपने अमाल हल्के हुए उन्होंने अपना नुकसान कर लिया, अब उन्हें जहन्नम में रहकर चलना और तपना है हमेशा रहना है। अल्लाह जहन्नम से हमारी हिफाजत फरमाए, हमसे तो मौसम की गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, जहन्नम को क्या बर्दाश्त है। अल्लाह हम सबको जन्नती बना दे, अल्लाह हम सबसे राजी हो जाए और अल्लाह इस रमजान की हमें कद्र करने की तौफीक अता फरमाए। जो जिंदगी गुजर चुकी है उसके गुनाहों को अल्लाह माफ फरमा दे, जो जिंदगी बाकी रह गई है अल्लाह उसको पिछली जिंदगी का कफारा। थोड़ी देर अल्लाह की तरफ मुतवज्जो हो जाए, आंखें बंद कर लें, जी पहले बैत के कलिमात पढ़ लें, तौबा कर लें, और जो लोग बैत करना चाहते हैं वो तौबा के साथ साथ बैत की भी नियत करें, कलिमात को साथ साथ पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आमनतु बिल्लाहि व मलाइकातिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर वल क़द्रि खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला वल बअ्थि بعد الموت آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللہ تعالیٰ اس توبہ کو قبول فرما لے, ہمارے بزرگوں نے کچھ معمولات بتلائے ہیں, ہم کو غور سے سن لیں, روزانہ صبح شام کی تسبیحات پڑھیں, تسبیح استغفار کی, تسبیح درود شریف کی, قرآن پاک کی تلاوت کریں, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت دل کو اللہ کی طرف متوجہ رکھیں اور تھوڑی دیر اللہ کی یاد کے لیے فارغ کریں, مراقبہ کریں. مراقبے کا طریقہ یہ ہے کہ آنکھیں بند کر کے سر کو جھکا کر دل کو اللہ کی طرف متوجہ کر کے بیٹھیں اور یہ نیت کریں کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے, میرے دل میں سما رہی ہے, میرے دل سے گناہوں کو دھو رہی ہے اور میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ.
زبان سے اللہ اللہ نہیں کہنا، بس یہ نیت کرے کہ دل اللہ اللہ کہہ رہا ہے اور میں سن رہا ہوں. 15-20 منٹ کا مراقبہ آپ کے دل کو صاف کرے گا، آپ کے دل کو اللہ کی محبت سے بھرے گا، دل میں گناہوں کی نفرت پیدا کرے گا، اور پھر اللہ کا کہنا ماننا اچھا لگے گا، زندگی بدلتی ہوئی محسوس ہوگی انشاءاللہ. اسی طرح اپنے شیخ سے اپنا رابطہ مضبوط رکھیں، کم از کم مہینے میں ایک مرتبہ اپنے حالات کی اطلاع کریں. معمولات کے کارڈ میں واٹس ایپ نمبر لکھا ہوا ہے، واٹس ایپ پر اپنے حالات لکھیں، اور جب بھی لکھیں اپنا نام اور اپنے شہر کا نام ضرور. مہینے میں ایک مرتبہ آپ کے یہاں شہر کے باہر قریب ایک مقام پر خانقاہ کی مجلس ہوتی ہے، اس میں شرکت کریں، اور جتنے دینی کام ہیں سارے کاموں کو اپنا سمجھیں، اور اپنی زندگی کو دین کی ترتیب کے مطابق دینی تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے گزارنے کی کوشش کریں. جب دینی تقاضوں کو پورا کریں گے اور ہر کام اللہ کی رضا کے لیے کریں گے، تو اپنی ضرورتوں میں جو وقت گزاریں گے اللہ اس پر بھی اجر عطا فرمائے، پھر اللہ تعالیٰ پوری زندگی کو عبادت بنا دے. تھوڑی دیر کے لیے مراقبہ کر لیں، آنکھیں بند کر لیں، سر کو جھکا لیں، دنیا اور دنیا میں جو کچھ بھی ہے اس سب سے ہٹ کٹ کر اللہ کی یاد میں کھو جائیں. یہ نیت کریں کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے، میرے دل میں سما رہی ہے، میرے دل سے گناہوں کو دھو رہی ہے، اور میرا دل کہہ رہا ہے اللہ. زبان سے اللہ اللہ نہ کہیں، بس یہ نیت کریں کہ دل اللہ اللہ کہہ رہا ہے اور میں سن رہا ہوں.
अल्लाह हमारी जिंदगी में जितनी मुसीबतें हैं वो आपकी नाराजगी की वजह से है। अल्लाह हमें तलाश करते हैं, अपने आप को बहुत नाराज कर लिया। अल्लाह जमीन और आसमान के बदले बदले तेवर बता रहे कि आप हमसे बहुत नाराज हैं। अल्लाह अल्लाह माफ फरमा दीजिए, अल्लाह माफ फरमा दीजिए, अल्लाह राजी हो जाए। अल्लाह जिस तरह बगैर किसी इस्तेहकाम के आपने हमें रमजान अता फरमाया, अल्लाह बगैर इस्तेहकाम के हमारी मगफरत भी फरमा दी, अल्लाह बगैर इस्तेहकाम के हमें जन्नत भी अता फरमा दीजिए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखिए अल्लाह अच्छी जिंदगी नसीब फरमाइए, जब मौत का वक्त आए तो अच्छी मौत नसीब फरमाइए, अल्लाह जब आपके सामने हाजिरी हो तो अच्छा अंजाम नसीब फरमाइए, अल्लाह पूरी जिंदगी से पूरी मौत से पूरे अंजाम से हिफाजत फरमाइए, अल्लाह हलाल पाकीज़ा रोजी अता फरमाइए, हराम और मुश्तबा से हिफाजत फरमाइए, अल्लाह रोजी की तंगी से हिफाजत फरमाइए, अल्लाह अल्लाह अपनी निगाहों में भी इज्जत दीजिए, बंदों की निगाहों में भी इज्जत दीजिए, अल्लाह अल्लाह अपनी इज्जती से और जिल्लत से हिफाजत फरमाइए, दुनिया की जिल्लत से भी हिफाजत फरमाइए, आखिरत की जिल्लत से भी हिफाजत फरमाइए। अल्लाह हमारी बदअमालियों के नतीजे में हम पर जालिम हुक्मरानों को मुसल्लत न फरमाइए, अल्लाह हमारे मुल्क के लिए भी खैर के फैसले फरमाइए, पूरी दुनिया के लिए खैर के फैसले फरमाइए, अल्लाह पूरी दुनिया में अमूमी हिदायत के फैसले फरमाइए, हम सबको जरिए और सबब के तौर पर कबूल फरमा दीजिए। अल्लाह उठने से पहले हम सबकी मगफरत फरमा दीजिए, हम सबसे राजी हो जाइए। अल्लाह हमें जिंदगी में बार बार रमजान नसीब फरमाइए, बार बार ईद की खुशियां नसीब फरमाइए, बार बार रमजान की मकबूल इबादतें नसीब फरमाइए। अल्लाह गुनाहों से हमारी जिंदगी को खाली कर दीजिए, अल्लाह गुनाहों से हमारे घरों को खाली कर दीजिए, अल्लाह गुनाहों से हमारे खानदानों को खाली कर दीजिए। अल्लाह जो मांगा वो भी अता फरमाइए, जो मांगना चाहिए नहीं मांग सके वो भी अता फरमाइए। अल्लाह दूर करीब जिन लोगों ने भी दुआओं के लिए कहा या उनको हमसे अच्छी तवक्कात है अल्लाह उनकी तवक्को से पढ़कर उन्हें अता फरमाइए। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।